अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू चाय पनी डॉट पीकर। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और आज की इस वीडियो के अंदर एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग आपको करने वाले हैं। और दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि हमारे पास मौजूद है हॉट पॉट। सबसे पहले देखते खूबसूरत सा ढक्कन इसके साथ अवेलेबल है और उसके बाद दोस्तों हमें इसके अंदर यहाँ पर आप लोग सालन वगैरह रख सकते हैं। ठीक है, स्टील की बॉडी में बहुत ही खूबसूरत सा बना हुआ है। और इसके बाद दोस्तों ये थोड़ा सा उससे बड़ा डब्बा है, ठीक है ना। ऊपर वाले के अंदर चटनी, इसके अंदर आप सालन वगैरह डाल सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों फिर ये लास्ट में फाइल पे आप देख सकते हैं कितनी डेप्थ के अंदर ये मौजूद है। यहाँ पर आप लोग रोटियाँ वगैरह या अगर भी रखना चाहें रख सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का स्टील टाइप की बॉडी में बना हुआ है ये हॉट पॉट, ठीक है। और इसको आप लोग अभी ऑर्डर करें